أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما اللهم نبئني بحقيقة الأشياء إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام علیکم, میں حکیم محمد طارق جاوید اپنے یوٹیوب چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کا ٹاپک ہے مختر بخار رحمت یا زحمت اور ان کا شافی علاج. ہمیشہ یاد رکھیں, بخار بیماری نہیں ہوتی. جس طرح آج کل مختلف بخاروں کو نام دے دیے گئے ہیں, مثلا ملیریا بخار, ٹائیفائڈ بخار, ٹی بی کا بخار یا تھکاوٹ کا بخار, اور انہیں مختلف جراثیم سے منسلک کر دیا گیا ہے, بلکہ بخار زندہ جسم کا وہ رد عمل ہے جس کے ذریعے جسم میں موجود منجمد فضلات کو حرارت کے ذریعے پگھلا کر جسم سے خارج کرنے کی منظم کوشش کے دوران پیدا ہوتا ہے. اس لیے علاج کے دوران بخار کو توڑنے کی کبھی کوشش نہیں کرنی چاہیے, بلکہ جسم کی مدد کرنی چاہیے. جس قسم کے فضلات جسم میں رک رہے ہیں انہیں جلد از جلد جسم سے نکال دیا جائے تاکہ بخار کا جواز ہی ختم ہو جائے. بخار کی سائنس, وجوہات, اس کی اقسام اور تدارک کے طریقے آپ کو بتانے والا ہوں. اگر آپ انہیں سمجھ گئے تو کسی بھی بخار سے مکمل نجات حاصل کرنا کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا. زندگی کا وجود حرارت سے ہے اور حرارت پر ہی قائم ہے, اور حقیقتاً زندگی اس حرارت کا ہی نام ہے جو نطفہ کی شکل میں ہر جاندار کو ودیت کر دی گئی ہے. ہر جاندار کا قدرت کی جسمانی درجہ حرارت علیحدہ ہے. انسان کا 98.6 ڈگری فارن ہائٹ یا 37.4 ڈگری سینٹی گریڈ ٹمپریچر مقرر کیا گیا ہے. انسان کسی قسم کے حالات میں رہے, اس کا جسمانی نظام اپنے اس قدرتی درجہ حرارت کو برقرار رکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے. وہ گرم علاقے میں رہے تو بھی اور سرد علاقے میں رہے تو بھی, صحت کی حالت میں اس کا جسمانی درجہ حرارت اتنا ہی رہے گا, نہ کم نہ زیادہ, اور اسے ہی حرارت غریزی کہتے ہیں. زندہ حیوان ہو یا انسان, ان کے جسم چار ٹیشوز سے مرکب ہوتے ہیں, تین فیلی یا حیاتی ٹیشوز اور چوتھا الحاقی یا کنیکٹیو ٹیشو. انسانی صحت اور زندگی کا دار و مدار عضلاتی, عودی اور اعصابی انسجا کے اعتدال پر قائم ہے. اسی لیے بخار ہو یا کوئی اور بیماری, ان ٹیشوز کے عدم تعاون کا نتیجہ ہی ہوتی ہے. اس لیے بخار بھی تین اقسام کے ہی ہو سکتے ہیں, بخار عضلاتی انسجا یا عودی انسجا یا اعصابی انسجا کی افراط یا تفریط سے ہی ہو سکتا ہے. بخار کی چوتھی وجہ تو کوئی ہو ہی نہیں سکتی, صرف تھکاوٹ سے بخار ہوتا ہے, وہ بھی عضلات میں لیکٹک ایسڈ جمع ہونے سے ہوتا ہے. اگر کچھ دیر آرام کر لیا جائے یا میتھرے اور پودینہ کا کاوہ یا چٹنی استعمال کر لی جائے تو تھکاوٹ اور بخار دونوں اتر جاتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ علاج میں بخار کو ٹارگٹ کرنا کوئی درست بات نہیں. اگر بخار کی بجائے ان فضلات کو جسم سے نکالنے پر فوکس کر لیا جائے تو سارے فساد کی جڑ ہی ختم ہو جاتی ہے. جس طرح سونا آگ میں تپ کر کندن بنتا ہے, اسی طرح بخار کی حرارت جسم میں موجود فضلات کو پگھلا کر جسم سے اخراج کے قابل بنا دیتی ہے. اگر کسی کا بخار لمبا کھنچ رہا ہے اور جلد ٹھیک نہیں ہو رہا تو اس کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے. جسم میں فضلات کی مقدار بہت زیادہ ہے یا فضلات کو بدن سے جلد نکالنے پر توجہ نہیں دی جا رہی. جب جسم میں حرارت غریزی جسمانی حرارت کو برقرار رکھنے میں ناکام رہتی ہے تو حرارت غریبہ اس کمی کو دور کرنے کے لیے بخار چڑھا دیتی ہے. حرارت غریزی جگر کے متحد ہے اور حرارت غریبہ تیلی یعنی تحال کی خرابی کے باعث پیدا ہوتی ہے. اگر جگر اور تحال یعنی تیلی کی کارکردگی کا توازن بحال کر دیا جائے تو صرف بخار ہی نہیں اور بہت سے مسائل بنیاد سے ہی ختم ہو جاتے ہیں. بخار کے جراثیم ڈھونڈنا اور انہیں ختم کرنے کی کوشش کرنا کوئی علاج نہیں.
जरासीम तो इन फजलात को ख़त्म करने में इंसान की मदद करने आए थे। अगर वो फजलात जिस समय मौजूद ना होते तो जरासीम क्यों तशरीफ़ लाते? सीधी सी बात है, मेहमान दावत पर बुलाए गए हों या बिन बुलाए, सिर्फ यहीं आते हैं जिस जगह आवभगत का यकीन हो। अगर किसी को ऐसी जगह बुलाया जाए जिस जगह सिर्फ फाका का इंतज़ाम हो, वहाँ कोई मेहमान कभी नहीं आता, ख्वाह कितना ही मजबूर क्यों ना कर दिया जाए। बुखारों की तीन अकसाम हैं और तीन ही रहेंगी। आए रोज़ नए बुखार और नए जरासीम का गुलगुला बुलंद करना, अवाम से इनके खून पसीने की कमाई हड़प करना पुराना मालियाती और साम्राज्य हथकंडा है। प्रोपेगेंडे के जोर पर नए बुखार से लोगों को डरा कर इनके वसाइल पर कब्जा जमाया जाता है। हम रोज़ाना हर किस्म के मरीजों का इलाज करते हैं, पुराने बुखारों वाले मरीज़ भी काफ़ी तादाद में होते हैं। टेस्टों और नुस्खाजात की बड़ी बड़ी फाइलें इनके हमराह होती हैं, कभी इन फाइलों और टेस्टों को देखने की ज़रूरत महसूस नहीं की। मरीज़ के फजलात को जिस्म से निकालने का इंतज़ाम किया, जिगर और दिल के इतदाल कार को बहाल किया, दिनों में ही बुखार गायब और मरीज़ के दीगर मसाइल हल हो जाते हैं। इस जिक्र करने का ये मतलब हरगिज़ नहीं कि हाँ बुखार का इलाज करके कोई बहुत बड़ा कीर मार लेते हैं। बुखार का इलाज तो हर कोई कर रहा है, कोई नुस्खाजात से, कोई टोटकों से, कोई तीर से, कोई तुक्के से। बुखार तो सबका ठीक हो ही जाता है, लेकिन अहमियत इस बात की है क्या किसी ने बुखार का इलाज असूल और कायदे के मुताबिक किया, जिससे बुखार भी ठीक हो गया और नॉर्मल इतदाल बदन भी कायम हो गया और आइंदा पैदा होने वाली सेहत की पेचीदगियों से भी जान छूट गई हो। हमारे बुजुर्गान बुखारों के लिए देसी अजवाइन, गुलो और बादाम का खजियांदा इस्तेमाल किया करते थे, बहुत अच्छा रिजल्ट था, लेकिन टीबी के बुखार में यह नुस्खा काम नहीं करता था। हकीम दोस्त मोहम्मद साबर मुल्तानी मरहूम ने असाबी गुदी तरिया का नुस्खा तरतीब दिया, जिसने भी इसे इसकी शराइत के मुताबिक इस्तेमाल किया, इसकी टीबी और टीबी का बुखार जड़ से ख़त्म हो गया। बहुत अरसा तक मेरे क्लिनिक में भी मगज़, क्रिंजुआ, हल्दी और हड़ताल गवदंती आग में भुनी हुई तीनों चीज़ें बराबर वजन का सफ़ूफ बुखारों के लिए इस्तेमाल होता था। नुस्खा की बहुत मशहूरी थी, बुखार तो हर मरीज़ का ठीक हो जाता था, लेकिन बुखार के अलावा मरीज़ के दीगर मसाइल अपनी जगह बरकरार रहते थे। एक अरसा तक बच्चों के बुखार के लिए हकीम यासीन दुनिया पूरी का यह नुस्खा, 2 चम्मच देसी घी में 10 गिरियां बादाम और 40 दाने गंदम तोड़ फोड़ कर कोयलों की नरम आग पर जला दें और हासिल शुदा तेल संभाल कर रख लें। बच्चों के सिर्फ माथे पर अगर ये तेल नुमा घी लगाया जाए तो बच्चों का हर किस्म का बुखार बगैर किसी और दवाई के ठीक हो जाता है। लेकिन इसके लिए ये एहतियात बहुत ज़रूरी थी कि यह तेल सारे सर पर ना लगा दिया जाए। लेकिन मुसलसल मुशाहदे और तजर्बे से एक बात समझ आई, ज़माना तेज़ रफ्तार है और मुकाबला सख्त। बुखार किसी किस्म का भी हो, अगर मरीज़ की हरारत ग्रेजी पूरी करने के साथ जिगर और तहाल यानी तिली का तोज़न कार दुरुस्त कर दिया जाए तो हर किस्म के बुखार और इनके मसाइल हल हो जाते हैं। आपके लिए शायद ये बात नहीं हो, लेकिन ये हकीकत है, बहुत से मरीज़ों को गर्म की बजाय ठंडा बुखार होता है। मरीज़ की तमाम अलामात बुखार वाली होती हैं, लेकिन अगर थर्मामीटर से बुखार चेक किया जाए तो जिस्म का टेम्परेचर नॉर्मल से 1 या 2 पॉइंट कम होता है। मरीज़ की बेचैनी काबिल दीद होती है, लेकिन मुआलजीन वही घिसे पटे इलाज और एंटीबायोटिक्स देने के और कुछ नहीं कर सकते, सोए इसके के दूसरे एंटीबायोटिक्स के साथ सल्फर ड्रग्स का इजाफा कर दिया जाए। शायद आपने कभी गौर किया हो, सख्त मेहनत मशक्क़त के बाद अगर किसी को पसीना आया हुआ हो और पसीना खुश्क होने से पहले ही कोई ठंडे पानी से नहा ले तो भी बुखार हो जाता है और जिस्म जकड़ा जाता है। इस बुखार का इलाज करने में भी मुआलजीन को दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है। मरीज़ को जो भी दुआ दें उल्ट असर करती है। असल सारा खेल ही ये है, जिस्म इंसान और इसके अज़ा को ऑपरेट कैसे करना है। इन मरीज़ों के जिस्म में हरारत कैद हो जाती है जो इनके लिए
तलखी और बेचैनी का बायस होती है। इन मरीजों को काली मिर्च का सफूफ पानी के साथ खिला दिया जाए तो इनके जिस्मानी मिसाम खुल जाते हैं और उन्हें पसीना आने लगता है। इसके साथ अगर उन्हें बड़ी इलायची 5 से 6 अदद इस्तेमाल करवा दी जाए तो जिस्म में कैद हरारत पेशाब के जरिए जिस्म से निकल जाती है, बुखार भी उतर जाता है, जिस्म भी खुल जाता है और बेचैनी भी दूर हो जाती है। ये सारे कुरिए सिर्फ इंसानों पर ही नहीं हैवानों के लिए भी कारामद हैं। बस उनके वजन के मुताबिक इनकी खुराक का दुरुस्त तयन करने की ज़रूरत होती है। लंबे अरसे तक रहने वाले बुखार अमूमन 3 ही होते हैं। टीबी का बुखार, यह जिस्म में तलाबियत की ज्यादती की वजह से होता है और इसका फसाद उजलाती इंसजा में होता है। फेफड़े और जिस्म के उजलात इसका खसूसी निशाना होते हैं। टाइफाइड, ये गुदी इंसजा में फजलात के रुकने से होता है और चूंकि आंतों में गुदी टिश्यूज़ की कसरत होती है इसलिए आंतों पर सोजश, पेट में दर्द और अफारे जिगर में खराबी की सूरत इसके असरात वाजे नज़र आते हैं। तीसरे तपे मोहर का, जिसे बच्चों में पोलियो, ये बुखार जाते जाते जिस्म का कोई ना कोई अंग कमज़ोर या मफलूज कर जाता है। इन तीनों का एक ही इलाज मरीज़ को अग्जिया की ग्रुप बंदी के 4 नंबर 5, 6 और 1 की अग्जिया खाने के लिए दें ताकि मरीज़ की हरारत गरेजी और कुवते में दबरा बदन बढ़े और दवाई के तौर पर काली मिर्च 10 ग्राम, सौंठ 50 ग्राम, नशादर ठीकरी 25 ग्राम, कलमी शोरा 10 ग्राम का सफूफ बना लें 1-1 ग्राम सुबह दोपहर शाम, और उसके साथ असाबी गुदी मलैन 4 हिस्से, असाबी गुदी तरियाक 1 हिस्सा और असाबी उजराती मलैन 4 हिस्से मिला लें। 1-1 माशा की खुराक सुबह दोपहर शाम ऊपर वाली दवाई के साथ दें। ज़रूरत के मुताबिक इनकी खुराक बढ़ाई भी जा सकती है। असाबी गुदी मलैन का नुस्खा रेवंद खताई, नुशादा ठीकरी, धनिया खुश्क और असगंध नगोरी बराबर वजन। असाबी गुदी तरियाक का नुस्खा हल्दी 50 ग्राम, मलेठी 50 ग्राम, सुहागा सफ़ेद बिरियाँ 50 ग्राम, आग का दूध 3 ग्राम, सब को बारीक करके मिक्स कर लें। असाबी गुदी तरियाक का नुस्खा तैयार है। इन तीनों नुस्खा जात से तैयार होने वाला जो नुस्खा आपको पास हासिल हुआ इसके से आप और भी दुनिया के बहुत से काम ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर किसी के कंधों में खचावट हो फौरन ठीक हो जाती है। अगर किसी को चक्कर आ रहे हों इस नुस्खा अकेले नुस्खा के इस्तेमाल से वो चक्कर भी फौरन ठीक हो जाते हैं। असाबी उजराती मलैन का नुस्खा संदल सफ़ेद असल 40 ग्राम, असली देसी सुरख गुलाब 50 ग्राम, मादनी कलमी छोरा 40 ग्राम, असल जौ खार 40 ग्राम, इन्हें बारीक करके मिक्स कर लें। असाबी उजराती मलैन का नुस्खा तैयार है। हमेशा याद रखें किसी भी नुस्खा की कारकर्दगी उसके अज़ा के मेयार और ख़ालिसपन पर मुनसर होती है। किसी भी नुस्खा को तैयार करते वक्त उसके अज़ा के मेयार पर तवज्जो ना देने से नुस्खा तो तैयार हो जाता है लेकिन उसका काम गुम हो जाता है। वक़्त, रुपये और नेक नामी का नुकसान अलग से बर्दाश्त करना पड़ता है। बुखार के कुछ मरीज ऐसे भी होते हैं तहलीले उजलात की वजह से उनकी पिंडियों में शदीद दर्द होता है। इन्हें इस तीसरे नुस्खे की भी सख्त ज़रूरत होती है। सूंड, नरकचूर और समुंदर झाग बराबर वजन बारीक कर लें। 1-1 माशा दूसरी अद्वियात के हमरा दें। बुखार कोई सा और कैसा ही क्यों ना हो अगर आपने नुस्खा जात दुरुस्त अज्जा से तैयार बना लिए तो कोई वजह नहीं ठीक ना हो। बुज़ुर्गों का कौल है अपने हिस्से का काम पूरी ईमानदारी से करो और फिर जो दुआ करोगे वो कबूल भी होती है और इबादत का हिस्सा भी। जो लोग अपने हिस्से का काम दुरुस्त अंदाज से किए बगैर सिर्फ दुआओं पर जोर देते हैं वह अहमक हैं, इनकी दुआएं कबूल नहीं होती। मैं अपने हिस्से का काम बड़ी जिम्मेदारी से और ईमानदारी से कर रहा हूँ। अगर आप अपने हिस्से के काम के जिम्मेदार हैं तो आप जाने और आपका काम। आपसे अपील है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसे शेयर करते रहा करें।
ना मालूम किसे इन चीज़ों और बातों की ज़रूरत हो, दुआ में याद रखें। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।